बिल्लू बहुत मेहनती होता है। एक दिन वह एक गड्ढा खोदता है और उसमें स्ट्रॉबेरी का पेड़ लगाता है। वह रोज उस पेड़ को पानी देता है और धीरे धीरे पेड़ बड़ा होने लगता है और उसमें ताजगी से भरी स्ट्रॉबेरी लगने लगती है। लेकिन एक दिन ग्रूट नामक एक शरारती बंदर आ जाता है। वह बिल्लू के पेड़ से सारी स्ट्रॉबेरी तोड़ने लगता है। बिल्लू उसे रोकने की कोशिश करता है, लेकिन ग्रूट उसे मारपीट कर देता है। बिल्लू बहुत दुखी हो जाता है और पुलिस को कॉल करता है। पुलिस तुरंत आती है और बिल्लू उन्हें सारी बात बताता है। पुलिस बिल्लू की मदद करती है और ग्रूट को पकड़कर जेल भेज देती है। दोस्तों, इस मेहनती बिल्लू के लिए एक सब्सक्राइब तो बनता है।